पोर्ट्रॉनिक्स ने भारत में अपने नए रिचार्जेबल वायरलेस स्टूडियो साउंड बार प्योर साउंड प्रो 3 को लॉन्च कर दिया है। कंपनी ने इसकी कीमत 2,999 रुपये रखी है। इस पोर्टेबल साउंड बार को ग्राहक ब्लैक कलर वेरिएंट में खरीद पाएंगे। कंपनी ने जानकारी दी है कि इसे देश भर के सभी ऑनलाइन ऑफलाइन स्टोर से खरीदा जा सकता है। इस साउंड बार को कई सोर्सेज से चलाया जा सकता है, जिसमें स्मार्टफोन, टैबलेट, लैपटॉप जैसे ब्लूटूथ डिवाइस शामिल हैं। इसके अलावा पेन ड्राइव, MP3 प्लेयर्स और डेस्कटॉप जैसे नॉन ब्लूटूथ डिवाइसेस के जरिए साउंड बार को चलाया जा सकता है। कनेक्टिविटी के लिए प्योर साउंड प्रो 3 में ब्लूटूथ 4.2V ऑक्स इन USB ड्राइव और FM मौजूद है। प्योर साउंड प्रो 3 में एम्पलीफायर के साथ इनबिल्ट 2.5 WRMS स्पीकर्स दिए गए हैं। इस साउंड बार की फ्रीक्वेंसी रेंज 180 Hz से 18 kHz तक है और सिग्नल टू नॉइस रेशियो 75 dB का है। इस स्पीकर का वजन 930 ग्राम है। पोर्ट्रॉनिक्स इसके स्पीकर में 2500 mAh की लिथियम आयन बैटरी दी गई है और कंपनी की माने तो इसमें सिंगल चार्ज में 7 घंटे तक गाना सुना सकता है। साथ ही कंपनी ने यह भी जानकारी दी कि बैटरी को पूरी तरह से चार्ज होने में करीब 3 घंटे का वक्त लगेगा। नेक्स्ट 9 टेक की रिपोर्ट।